الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صدق الله العظيم. وائس آف ساؤتھ ایشیا کے اسٹوڈیو سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان مولانا محمد سلطان. میرے آج کے بیان کا موضوع ہے کسی مسلمان کو روزہ افطار کرانے کی فضیلت. رمضان المبارک کا مہینہ بے شمار برکتوں کا مہینہ ہے, بے شمار رحمتوں کا مہینہ ہے اور بے شمار مغفرتوں کا مہینہ ہے. فرمایا کہ یزاد فیہ رزق المؤمن, اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت ایمان والوں کے رزق کو بڑھا دیتے ہیں اور اس کا جائزہ میں اور آپ بخوبی کرتے ہیں کہ جس طرح رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہوتا ہے اتنی بے شمار نعمتیں روزانہ کے حساب سے سامنے آتی ہے کہ جو غیر رمضان میں اس طرح کی نعمتیں روزانہ میسر نہیں ہوتی. تو یہ اتنی برکتوں والا مہینہ ہے کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو خوب نوازتے ہیں. تو ایک تو اپنے اوپر خرچ کرنا ہے, اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا ہے, اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا ہے, یہ بھی باعث اجر ہے اور اچھی بات ہے اور بہت ہی پسندیدہ بات ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے مسلمان بھائی کو بھی اپنے ساتھ ان خوشیوں میں شریک کرنا, یہ بھی بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, اور وہ لوگ کھانا کھلاتے ہیں عَلَىٰ حُبِّهِ, کا مطلب یہ ہے کہ باوجود یہ ہے کہ خود بھی ضرورت مند ہیں, خود بھی ان کو ضرورت ہے یا خود ان کو یہ پسند ہے. لفظی ترجمہ تو یہ ہوگا لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ خود ان کو ضرورت ہے, اس کے باوجود اپنے مسلمان بھائی کا خیال رکھتے ہیں, مسکینوں کا, یتیموں کا اور قیدیوں کا. تو یہ بہت بڑی صفت ہے کہ اپنی خوشیوں میں دوسرے مسلمان کو شریک کرنا, یہ یقیناً بہت بڑی صفت رکھتا ہے اور بہت بڑی اعلیٰ صفت ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ طویل حدیث ہے, اس کا ایک ٹکڑا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من فطر صائما كان له مغفرۃ لذنوبه وعتق رقبته من النار. فرمایا کہ جس نے کسی روزہ دار کو روزہ افطار کرایا تو اس کے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی معاف کر دیتے ہیں, یہ عمل اس کے لیے مغفرت کے لیے کافی ہو جاتا ہے.
कि अल्लाह तबारक व तआला को उसका ये अमल इतना पसंद होता है कि उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। और फरमाया कि वइत्कु रक़बतिही मिनन नार, अल्लाह तबारक व तआला उसकी गर्दन को जहन्नम की आग से छुड़ा देते हैं। यानी बसा औक़ात इंसान है, ख़ताकार है, ख़ता का पुतला है, गुनाह हो जाते हैं इंसान से, लग्ज़िशें हो जाती है, अल्लाह ताला की नाफ़रमानी बसा औक़ात कर बैठता है इंसान, तो अपनी गर्दन को गोया वो गुनाहों की बोझ से उसके अंदर तोक डलवा देता है और जहन्नम का अपने आप को वाजिब कर देता है। तो इस अमल की बरकत से अल्लाह तबारक व ताला उसकी गर्दन से उस बोझ को हटा देते हैं, उस गर्दन को जहन्नम की आग से छुड़ा देते हैं। कि एक मुसलमान को सिर्फ रोज़ा इफ्तार कराने पर इतना बड़ा अजर है। और आगे फरमाया वकान लहू मिथ्लु अजरिही मिन गैरि अन युनक़स मिन अजरिही शैउन, और इस शख्स के लिए जिसने रोज़ादार को इफ्तार कराया, उसका रोज़ा खुलवाया, तो रोज़ादार ने जो रोज़ा रखा उसको जो उस रोज़े का जितना सवाब मिलना था, अल्लाह तबारक व ताला उतना ही अजर इस इफ्तार कराने वाले के नामे आमाल में दर्ज फरमा देते हैं, इसको भी उतना ही अजर मिल जाता है। और उस रोज़ादार के अजर में से कुछ भी कमी नहीं होती। ऐसा नहीं है कि उसके अजर में से काट कर इसको दे दिया है, उसको भी उसका जितना अजर है उसको पूरा पूरा अता फरमा दिया रोज़ा रखने का अजर, और इस इफ्तार कराने वाले को भी उतना ही अजर अता फरमा दिया जितना उस रोज़ेदार को अल्लाह ताला ने अता फरमाया। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, हम में से हर एक इंसान और हर आदमी इस बात की इस्तेताअत तो नहीं रखता कि किसी को रोज़ा इफ्तार करा दे, क्योंकि उस ज़माने में सहाबा इकराम चूँकि उनको दुनिया से कोई सरोकार नहीं था, हालांकि अगर वो चाहते तो बहुत कुछ कमा सकते थे, लेकिन उन्होंने एक फ़कीराना ज़िंदगी इख्तियार की। उनको पता था कि दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है और ये रह जाने वाली है, यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ ज़रूरत के तहत कि इंसान ज़िंदा रहने के लिए उसको खाना पीना ज़रूरी होता है, तो वो अपने ज़िंदा रहने के लिए थोड़ा बहुत खाना पीना करते थे और लिबास भी इतना ही होता था कि बस उनके लिए सतरपोशी के लिए काफ़ी होता था। इसकी वजह यह थी कि उनको दुनिया से कोई गर्ज़ नहीं थी। तो उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, हम में से कोई ऐसा नहीं है कि वो रोज़ादार को इफ्तार कराए, हम में से कोई इस्तेआत नहीं रखता। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़रूरी नहीं है कि उसको पेट भर के खाना खिलाया जाए, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसको रोज़ा इफ्तार कराए सिर्फ़ एक खजूर से, या पानी के घूंट से, या लस्सी के घूंट से, तो अल्लाह तबारक व ताला इसके एवज़ में वही अजर अता फरमाएंगे जो अर्ज़ किया गया। यानी जो रोज़ादार को अल्लाह ताला अजर अता फरमाएंगे वही अजर इस इफ्तार कराने वाले को अता फरमाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि पेट भर के खिलाएं। इसमें इखलास की तरफ इशारा है। एक और हदीस आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्नल्लाह ला यंज़ुरु
इला सुअरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी शक्लों सूरतों और तुम्हारे माल को नहीं देखते, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे इखलास को देखते हैं, तुम्हारे आमाल को देखते हैं। इंसान अपना माल जो ख़र्च करता है या किसी को कुछ देता है तो उसमें उसकी नियत का एतबार है कि उसने किस नियत से खिलाया पिलाया, किस नियत से उसने उसको दिया, इसमें उसकी नियत का दार मदार है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की एक और हदीस मुबारक फरमाया कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमाल का दार मदार नियतों पर है कि इंसान की नियत क्या है। अगर नियत में खुलूस है तो उस अमल पर अल्लाह ताला के हाँ से अजर है, चाहे वो अमल छोटा हो या बड़ा हो। लेकिन नियत खालिस है, नियत में खुलूस है, नियत में रियाकारी नहीं है, दिखलावा नहीं है, तकब्बुर नहीं है, अपने आप को बड़ा ज़ाहिर करने की नियत नहीं है, अपने आप को सखी ज़ाहिर करने की नियत नहीं है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा मकसूद है कि मुझसे मेरा रब राज़ी हो जाए। तो फरमाया कि यह अमल अल्लाह ताला के हाँ काबिल कबूल है। तो इसलिए फरमाया कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दार मदार नियतों पर है, अपनी नियतों को दुरुस्त करना होगा। अमल को शुरू करने से पहले अपनी नियत को दुरुस्त करें, चाहे कोई भी अमल हो, चाहे वो नमाज हो या रोज़ा हो या ज़कात हो या हज हो या उम्रा हो या जो भी अमल हो, उसके अंदर अपनी नियत को दुरुस्त करना होता है। कि ऐसा ना हो कि हमारी नियत दुरुस्त ना हो और हम अमल करते रहें, नमाज़ें पढ़ते रहें और हज करते रहें, लेकिन हमारी नियत के अंदर रियाकारी हो, दिखलावा हो, तो ये अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होता। तीन अशखास के बारे में एक रिवायत है कि क़यामत के दिन आलिम को बुलाया जाएगा और उससे कहा जाएगा कि तुमने इल्म किस लिए हासिल किया था। वो अर्ज़ करेगा कि ए अल्लाह, मैंने तेरी रज़ा के लिए इल्म हासिल किया था ताकि लोगों को मैं इल्म सिखाऊं और उनको राह रास्त पर लाऊं। तो हुक्म होगा कि झूठ बोल रहा है, इस नियत से सीखा था कि लोग आलिम कहें, वाह वाह कहें, तो वो कहा जा चुका तुम्हें और हुक्म होगा कि इसको जहन्नम में डाल दिया जाए, तो उसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। इसी तरह गाजी को बुलाया जाएगा, शहीद को, और उससे कहा जाएगा कि तुमने ये अमल किस लिए किया था। वो कहेगा कि अल्लाह तुझे राज़ी करने के लिए। फरमाया कि उससे कहा जाएगा कि झूठ बोल रहा है, इसने ये अमल इसलिए किया है कि लोग इसको बहादुर कहें और वो कहा जा चुका, लिहाजा इसको जहन्नम में डाला जाए। तो फरिश्ते उसको घसीट कर जहन्नम में डाल देंगे। तीसरा वो शख्स कि जो मालदार है, उससे कहा जाएगा कि तुमने अपना माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया। वो कहेगा कि अल्लाह, मैंने हलाल तरीक़े से कमाया और तेरे रास्ते में ख़र्च किया। फरमाया कि कहा जाएगा कि झूठ बोल रहा है, इसने इस नियत से ख़र्च किया था कि लोग इसको सखी कहे, मालदार कहे, लोग वाह वाह करें, और वो कहा जा चुका, लिहाजा इसको जहन्नम में डाल दिया जाए। तो फरिश्ते उसको पकड़ कर जहन्नम में डाल देंगे। तो इसलिए रियाकारी से बचना है, अपनी नियतों को दुरुस्त करना है, चाहे कोई भी अमल हो, छोटा से छोटा अमल हो या बड़े से बड़ा अमल हो, लेकिन उसमें नियत सिर्फ और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए हो, इखलास के साथ हो, दिल के अंदर इखलास हो, रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो।
तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इखलास नसीब फरमाए और हर अमल को हम इखलास के साथ करें और अल्लाह को राज़ी करने के लिए करें। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।